मुन्ना पेन झटकते हुए स्कूल जा रहा था। तभी पेन की स्याही निकलकर एक रेड बुल के ऊपर गिर गया। उसे देखकर मुन्ना की हालत खराब हो गई। गुस्से से लाल हुआ रेड बुल मुन्ना के पास आता है और उसे सींगों से बीतने लगता है और आखिर में मुन्ना को उठाकर पटक देता। मुन्ना जख्मी हालत में फोन करके पापा को बुलाता है। पापा गुस्से से लाल भागते हुए आ जाते हैं और मुन्ना उन्हें रोते हुए सारी कहानी बताता है। उसके बाद मुन्ना के पापा ले दनादन टक्कर मारते, एक गुल पर उठाकर पटक देते। उसके पापा ऐसी मार लगाई कि वो दोबारा उठ न सका। अरे आपने पापा के लिए एक लाइक और कमेंट